20 लिटर बेआईन कप सिरप जबत घटना रे जने गिरफ अभियुक्त श्रवण माझी बोली परिचय मिली। सूचना अनुसार मयूरभंज जिला अबकारी अधीक्षक प्रशांत कुमार कंवर निर्देश क्रमे आज सकाळू कुलियणा अबकारी विभाग अधिकारी ज्ञानेश्वरी विश्वाल कुलियणा थाना अधीन स्थान टंगासोल ग्राम श्रवण माझी घरे अतर्कित भाव में चढ़ाऊ करथिले। सेठारु बेआईन भाव में 120 लिटर कप सिरप जबत होईछि और जनकु गिरफ करा जायछि। जबत कप सिरप रा आनुमानिक मूल्य 3 लाख टंका अधिक हेबो बोली सूचना मिली। जिला अबकारी अधीक्षक श्रीयुक्त प्रशांत कुमार कंवर निर्देश क्रमे आम विशेष सूत्र खबर पाई कुलियणा थाना अंतर्गत थाना टंगासोल ग्राम आसामी श्रवण कुमार माझी बासगृह अचानक चढ़ऊ करूँ एवं चढ़ऊ समय तार घर आम आनुमानिक प्राय 1200 रु ऊर्ध्व कप सिरप 20 बेस कप सिरप आम जबत करूँ प्रति बोतल परिमाण था 100 लिटर 100 ml थिला एवं जार आनुमानिक मूल्य 3 लाख रु प्राय 4 लाख मध्य हम। यही केस रे आम जड़े आसामी श्रवण कुमार माझी को गिरफ्त कर आज कोर्ट चालान करा। मयूरभंज प्रदीप्त होता रिपोर्ट खबर ओडिशा।